हेलो, सोम क्रिएशन में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए एक सूखी खांसी का बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खे लाई हूँ। घरेलू जो हैं और घर पर ही भी हमें सारी सामग्री मिल जाती है। आप तो देख रहे हो कि अब मौसम बदल रहा है, गर्मी जा रही है और सर्दी आने वाली है। इससे बहुत ही हमारी सेहत पर असर पड़ रहा है। खांसी, जुकाम ये सब हमें शुरू हो गए हैं। आपने देखा हो बच्चों को, बूढ़ों को खांसी होने लगती है सर्दियों में। तो कुछ लोग तो गांव रहते हैं और डॉक्टरों के पास नहीं जा पाते हैं। जब डॉक्टरों के पास नहीं जाते हैं तो अपने घर में जो चीज़ें पड़ी हैं आप उनसे ही अपनी दवा कर सकते हैं। हमारे घरों में भी औषधियाँ छिपी हुई हैं जिन्हें हम जानते नहीं हैं। उनमें से ये औषधियाँ ये जो हैं ये हम लेके आए हैं। आप देखेंगे इनसे आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। खांसी बहुत ही बुरी बीमारी है। सूखी खांसी सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदायक होती है। कभी कभी तो खांसते खांसते गले में ही नहीं बल्कि सीने में दर्द होने लगता है, पेट में दर्द होने लगता है। इस बीमारी से, सूखी खांसी से निजात पाने के लिए हम कुछ घरेलू नुस्खे आपको बताएंगे। नंबर 1, ये देखो तुलसी और अदरक और काली मिर्च। तुलसी, अदरक, काली मिर्च और थोड़ी हल्दी, आधी चम्मच आप हल्दी लें। इन सब चीज़ों को आप डाल दें और इलायची और थोड़ा सा सेंधा नमक। इनको एक गिलास पानी में आप खौला लें। जब ये आधा गिलास रह जाए तो इसे छान लें और गुनगुने में ही ये शहद 1 चम्मच आप डाल लें और आप पिएं तो आप देखेंगे आपकी खांसी 2-3 दिन में ही ठीक हो जाती है। और दूसरा नुस्खा है ये लहसुन। इसकी 5-6 कलियां आप ले लें, 5-6 कलियां ले लें और इन्हें पीस लें। 5-6 कलियां लेके आप पीस लें। पीस के ऐसे कटोरी में छान लें। इसका रस ज़्यादा नहीं, 5 बूंद ही होना चाहिए। 5 बूंद में आप ऐसी 2 चम्मच शहद मिला लें और घोंट लें तो ये आपका सिरप तैयार हो गया है सूखी खांसी का। आप सुबह शाम दोनों टाइम लें। 3 दिन तक आप लेंगे तो आपकी सूखी खांसी दूर हो जाएगी। और तीसरा मैं आपके लिए लाई हूँ ये अजवाइन और हल्दी, काली मिर्च और थोड़ी सी इसमें तुलसी के 2-4 पत्ते डाल लें। इन तीनों को आप उबाल लें 1 गिलास पानी में। 1 गिलास पानी में इन तीनों को उबाल के और छान लें और उसमें 2 चम्मच, जब ये आधा गिलास रह जाए उसमें ये 2 चम्मच शहद डाल दें और गरम गरम पिएं तो ये काढ़ा भी आपके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। आप करके देखें, आपको 100% आराम मिलेगा। और चौथी चीज़ है जो है ये गुड़ देसी होना चाहिए और पुराना होना चाहिए। अगर पुराना नहीं है तब भी चलेगा लेकिन देसी होना चाहिए। इस तरह से जो गुड़ है ये काला ज़रूर है लेकिन इसमें बहुत ही औषधीय गुण छुपे हैं। ये हमारी सेहत के लिए तो यही गुड़ अच्छा होता है। आप इस गुड़ को लें और काली मिर्च और ये अदरक कूट लें, इसका जूस निकाल लें। इन तीनों चीज़ों को मिला लें और 1 चम्मच हल्दी इसमें डाल लें। 1 चम्मच हल्दी डाल के इन चारों चीज़ों को मिलाकर आप बारीक करके इनकी गोलियां बना लें। अगर बच्चा है तो आप 1 गोली दे दें और अगर बड़ा है तो सुबह शाम दोनों टाइम 3 गोलियां बना के रख लें आप। और 3 दिन तक ये गोलियां देंगे तो आप देखेंगे सूखी खांसी से आपको निजात मिल जाएगा। और एक और, सुबह शाम आप क्या करें, नमक गरम करके गुनगुना करके उसमें गरम पानी में आप थोड़ी सी हल्दी डाल लें और थोड़ा सा नमक डाल के आप गरारे करें तो आप देखेंगे आपकी खांसी बहुत जल्दी दूर होगी।
और आप मेथी के भी गरारे करें। मेथी को आप उबाल लें, उबाल के आप छान लें और छान के आप गुनगुने से ही आप गले में गरारा करें तो आप देखेंगे आपका गला बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। और अगर खांसी में आप दूध अगर लेते हैं तो दूध शाम को आप गर्म कर लें और उसमें थोड़ी सी मात्रा में हल्दी डाल लें, फिर उससे आप पिएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। ये सब तो आपके लिए, ये खांसी के सभी घरेलू नुस्खे हैं, ये बहुत ही लाभदायक है, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये हमें घर पर आसानी से ही मिल जाते हैं। और सूखी खांसी में आप घी का सेवन ना करें, क्यों घी का सेवन ना करें। घी अगर करें तो आप घी में काली मिर्च का पाउडर मिला कर खाएं तो आपकी खांसी में आराम मिलेगा। सूखी खांसी बहुत ही खतरनाक होती है दोस्तों, इसलिए खांसी को आप घरेलू नुस्खों द्वारा भी ठीक कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप डॉक्टरों के चक्कर लगाएं, डॉक्टरों के पास जाएं। सूखी खांसी तो घर पर भी ठीक हो सकती है, लेकिन शुरुआत में ही इसके आप ख्याल रख लें। शुरुआत में अगर आपको खांसी हो रही है तो आप इन औषधियों से, घरेलू नुस्खों से आप ठीक कर सकते हैं। जब ज़्यादा कोई चीज़ बढ़ जाती है तो वो तो डॉक्टरों के कंट्रोल से भी बाहर हो जाती है। इसलिए अगर हमें कोई भी बीमारी या परेशानी होती है तो हमें पहले घर पे अपने जो घर में जो नुस्खे हम लोगों के घरेलू पता होते हैं या हम जानकारी ले लेते हैं तो वो आजमाएं तो आप जल्दी ठीक हो जाते हैं। जब कोई परेशानी ज़्यादा हो जाती है, 4-6 महीने की, 1 साल की हो जाती है, तब तो आपका पैसा भी खर्च होता है और आपको परेशानी भी होती है। इसलिए जब हमें कोई भी बीमारी शुरुआती होती है ना, तो उसे हम शुरुआत में ही उसे हम ख़त्म कर दें। इसलिए आपके इनमें से जो औषधि या जो चीज़ आपके घर में है उससे आप अपना इलाज करें। ये बहुत ही कारगर नुस्खे हैं और बहुत ही, इसका कोई खर्चा नहीं है, फ्री के हैं। इन्हें आप करके देखिए और हमें जब ठीक हो जाओ, आराम मिले तो मुझे ज़रूर बताना कि हाँ आपके नुस्खे बहुत ही कारगर हैं। थैंक यू दोस्तों, आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।